السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا، صدق الله العظيم. قابل احترام دوستو، بزرگو، محترم خواتین، معاشرے کو صحیح رخ پر لانے کے لیے معاشرے کی اصلاح کے لیے اور معاشرے کو سنوارنے کے لیے نہ اسکول اہم ہے، نہ کالج اہم ہے، نہ مدرسہ اہم ہے، یہ سب ثانوی درجہ ہے. اسکول کا، کالجز کا، مدرسوں کا، یہ سب جو درجہ ہے سیکنڈری ہے معاشرے کو سنوارنے کے لیے. یہ بات ہم میں سے ہر ایک اچھی طرح سمجھنا ہے کہ معاشرے کا رخ جو صحیح ہوتا ہے، وہ اس میں جو بنیادی کردار ہے وہ اسکول کا دوسرے نمبر پر ہے، مدرسے کا دوسرے نمبر پر ہے، کالجز کا دوسرے نمبر پر ہے. بنیادی کردار معاشرے کو صحیح رخ پر لانے کے لیے گھر کا اور گھر کے اندر رہنے والی مرکزی شخصیت عورت کا ہے. یہ بنیادی بات ہے. سوچیں کتنی بڑی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں پر ڈالی ہے، اور کتنی نازک ذمہ داری اللہ نے عورتوں پر ڈالی ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جو صلاحیت، جو استعداد عورتوں کے اندر ہے، اللہ نے رکھی ہے، وہ مردوں میں نہیں ہے. مردوں کی ذمہ داریاں الگ ہیں، ان کی استعدادیں الگ ہیں، لیکن جہاں تک اچھی نسل تیار کرنے کا سوال ہے، جہاں تک گھریلو ماحول کو خوشگوار بنانے کا مسئلہ ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عورت پر یہ ذمہ داری رکھی ہے. اس عورت کا یہ دین ہے، اس عورت کی یہ دعوت ہے، اس عورت کی یہ تبلیغ ہے کہ وہ اپنے معاشرے کو سنوارنے کے لیے اپنے گھر کو بنائے، اپنی نسل کو تیار کرے. یہ اس کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے. اسکول کا، کالجز کا، مدرسوں کا یہ دوسرے نمبر پہ مسئلہ آتا ہے. یہ بات طے ہے کہ انبیاء علیہ السلام مردوں میں آئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں میں سے کسی کو نبی نہیں بنایا. تمام انبیاء علیہ السلام مردوں میں آئے ہیں. لیکن یہ بات بالکل صحیح ہے کہ کوئی نبی بغیر ماں کی گود سے دنیا میں نہیں آیا. جب بھی اللہ تبارک و تعالی انسانی تاریخ کے اندر معاشرے کو ایک صحیح رخ پر لانا چاہتے تھے، ماحول کو سدھارنا چاہتے تھے،
उस वक्त अल्लाह तबारक व ताला ने चाहे अम्बिया अलैहिस्सलाम से चाहे अपने नेक औलिया इकराम से जब भी काम लिया, न सिर्फ उन्होंने काम नहीं किया बल्कि उनके पीछे उनकी औरतों की बड़ी कुर्बानियां छुपी हुई हैं। औरतें शुक्र अदा करें अल्लाह का इस मकाम पर कि अल्लाह ने उन्हें कैसे नवाजा है, उनका कितना बड़ा मकाम अल्लाह ने बताया है। जरा सी इंसानी तारीख का जायजा लें कि माहौल को सुधारने के लिए, माशरे को सवारने के लिए जब जब अल्लाह तबारक व ताला ने चाहे अम्बिया अलैहिस्सलाम को मबऊस किया, चाहे किसी भी कम्युनिटी में नेक बंदों को खड़ा किया, उनके पीछे कैसी कुर्बानियां उनके घर वालों की, उनकी फैमिली की थी। और सही बात है कि जिस नबी के पीछे किसी औरत का तआवुन नहीं रहा, उस नबी की मेहनत ज्यादा कामयाब नहीं रही। नूह अलैहिस्सलाम बड़ा उम्र उन्होंने पाया, 950 साल उनकी दावत चली दुनिया में, लेकिन उनकी बीवी, उनकी घरवाली उनके साथ नहीं थी। 950 साल में 80-82 लोग ईमान लाए। सोचने की बात है, एक बहुत बड़ा माशरे के अंदर बिगाड़, ऐसा बिगाड़ के एक इंसान फिरौन, जिसने खुदाई का दावा किया, अल्लाह तबारक व ताला ने उस मौके पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा, और किस कुदरत के साथ भेजा। कुरान पाक के अंदर उस वाकये को तफसील से अल्लाह ने बयान किया। हम और आप सुनते आए हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए से उस फिरौनी निज़ाम को ख़त्म किया और उस फिरौन को तबाह किया। बनी इसराइल जो मजलूम थी, मगलूब थी, अल्लाह ने उन्हें इमामत दी, वरासत दी, गालिब किया। और जरिया थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। लेकिन जब मूसा अलैहिस्सलाम की तारीख और उनकी कुर्बानी और उनकी दावत को जब हम पढ़ेंगे, मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक के उनकी वालदा की कुर्बानी का जिक्र ना हो। कि वाउहैना इला उम्मी मूसा अन अर्दीई, क्या अल्लाह से उस औरत का ताल्लुक था, क्या अल्लाह से उस औरत का ताल्लुक और यकीन था कि उस जमाने में फिरौन बच्चों को कत्ल कर रहा है, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा किया और उनकी माँ को क्या। वाउहैना, जुमला देखें, वही कहते हैं, अल्लाह का एक खुफिया कलाम जो बंदे और अल्लाह के अलावा कोई सुन नहीं सकता, वो कलाम अल्लाह ने उनकी वालदा के पास भेजा और कहा कि देखो अपने बेटे को दूध पिलाती रहना, अंदेशा हो अपनी बेटे की जान का, तो क्या करें, एक संदूक बनाकर उसमें उस बच्चे को डालकर उसको दरिया के हवाले कर देना। बाप तो तसव्वुर कर सकता है, लेकिन एक माँ जिसने उस बच्चे को जना, हर दुनिया की माँ ये तसव्वुर कर सकती है, यकीन कर सकती है, दरिया से ज्यादा हिफाजत मेरी गोद है। लेकिन उस औरत का यकीन, उस औरत का अल्लाह से ताल्लुक, कि अल्लाह तबारक व ताला के इस हुक्म पर ऐसे अमल किया कि जैसे उस औरत ने घबराहट महसूस की, फौरन उस बच्चे को संदूक में डालकर दरिया के हवाले कर दिया, और इतना इत्मीनान कि अल्लाह के वादे पर इन्ना रादूहु इलैक वजाइलूहु मिनल मुरसलीन, घबराना नहीं कि हम इसको तुम्हारे पास लौटाएंगे और हम इसको नबी बनाने वाले हैं। सोचें कि मूसा अलैहिस्सलाम की दावत और उनकी कुर्बानी क्या उस माँ के बगैर पूरी हो सकती है। जब जब इंसानी तारीख के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने मुआशरे के रुख को सही करना चाहा और उसके बिगाड़ को दूर करना चाहा, उसमें औरतों का क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या हिस्सा है, क्या उनकी कुर्बानियां हैं, ये खास तौर पे औरतों का तबका ये समझे और अल्लाह का शुक्र अदा करे कि ऐ अल्लाह तूने हमें कितना बड़ा मकाम दिया और कितनी बड़ी हमारी हैसियत बनाई। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बनाए गए
आपका निकाह हुआ सैयदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से, मक्के की कैसी पाक और नेक और आली घराने की खातून थी। आपकी उम्र थी 25 साल और हजरत खदीजा की उम्र थी 40 साल। 40 साल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हुए, जब नबूवत की जिम्मेदारी दी और दिन भर आप अल्लाह की दावत को लेकर जाते, दुश्मन आपके साथ बुरा सलूक करते, आपको बुरा भला कहते, बास तो आपके मुबारक चेहरे पर नऊज़ बिल्लाह थूक देते। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस गमजदा हालत के साथ घर तशरीफ लाते तो तसल्ली देने वाली, हिम्मत दिलाने वाली, सहारा और ढारस बनने वाली आपकी बीवी हजरत खदीजा थी। देखिए कैसा अल्लाह ने क्या निजाम बनाया है, मर्द और औरत दोनों से पूरी कायनात का निजाम चलाया। इसी तरह मर्दों की कुर्बानियों के साथ औरतों की कुर्बानियों को हिस्सा बनाकर पूरी दुनिया के निजाम को सवारा है अल्लाह ने। इसीलिए जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस साल हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हुआ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया करते थे, ये गम का साल है, आपके साथ अल्लाह की मदद, फरिश्तों की मईयत, सब कुछ है, अल्लाह के वादों पर यकीन है, लेकिन इसके बावजूद आप अपनी घरवाली की नुसरत और उसके साथ उसकी तसल्ली की कमी को महसूस किए। कोई नबी, कोई वली उठाकर देखे, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, एक सफर उन्होंने किया, ऐसा सफर उन्होंने किया कि 70,000 लोगों ने इस्लाम कबूल किया, लाखों की तादाद में मुसलमानों ने तौबा की, अपने गुनाहों से तौबा करके अपनी जिंदगी बदली। उस लंबे सफर से वापस घर आए, चेहरे पे खुशी थी, चेहरा हशाश बशाश कि अल्लाह ने इस सफर में इतना काम लिया। घर के अंदर वालदा ने देखा कि क्या बात है मोइनुद्दीन, चेहरा बड़ा खुश, चेहरे पे खुशी के आसार। तो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे, अल्लाह ने इस सफर में मुझसे ऐसा काम लिया, सारे अहवाल बयान किए। तो माँ ने गौर से सुन के कहा, बेटा एक बात याद रखना, तुम्हारे इस सफर में अल्लाह ने जो तुमसे काम लिया है, इसमें तुम्हारा कमाल नहीं है, इसमें मेरा कमाल है। क्या कमाल है वो सोचे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी मोहब्बत, हमारे दिलों में उनकी मोहब्बत को बढ़ाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। माँ की बात को सुनकर कहने लगे, क्या बात है। तो माँ ने कहा, बेटा जब जब मैं तुझे दूध पिलाया करती थी, वजू के साथ दूध पिलाया करती थी, और मैं अल्लाह से कहती थी, ऐ अल्लाह मेरे बेटे के मुंह में दूध के एक एक कतरे के बदले इसके सीने में ईमान के और तकवे के नूर को मुंतकिल फरमा। माएं ऐसी थी तो ऐसी शरीफ, ऐसी सही नस्लें उम्मत को मिल रही थी। जब माओं ने, औरतों ने अपने मकाम को भुला दिया, अपनी अजमत को भुला दिया, आज ये दरवाजा बंद हो चुका है। कहतुर रिजाल है, लोगों का कहत है, सालेह लोगों का कहत है। एक औरत मुआशरे के लिए क्या कर सकती है, क्या नहीं कर सकती। एक औरत के अंदर एक तमन्ना हो, एक जज्बा हो कि मैं इस माशरे को एक दो चार अल्लाह के नेक बंदे दूं, मैं अपना कंट्रीब्यूशन इस तरह करूं, एक तमन्ना। ऐसा नहीं है कि बस जिंदगी एक मकसद के बगैर गुजर रही है, एक जिंदगी गुजर रही, नहीं। अपने मकसद को समझना, अपने मकाम को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों से भी मोहब्बत करते थे, बच्चों से भी मोहब्बत करते थे, लेकिन जो शफ़क़त, जो आपका प्यार औरतों के तबके पर था, हम सोच नहीं सकते। पूरी तारीख के अंदर सीरत में आप उठा कर देखें, बैठकर कभी आपने अपने बच्ची का इस्तकबाल नहीं किया। हजरत फातिमा आती तो खड़े हो जाते, पेशानी का बोसा लेते, वो बेटी आपकी पेशानी का बोसा लेती। हजरत ज़ैनब के साथ आपका क्या ताल्लुक था, बीवियों के साथ आपका क्या ताल्लुक था। मस्जिद नबवी के अंदर एक काली हबशा की रहने वाली बुढ़िया
मस्जिद में झाड़ू का काम किया करती थी, इंतकाल हो गया। आपने उसकी गैर मौजूदगी को महसूस किया, पूछा भाई कि वो खातून कहाँ है? कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस औरत का इंतकाल हो गया। कब हुआ? रात में हुआ। मुझे बताया क्यों नहीं? कहा आपके आराम में खलल ना हो, आपके आराम में खलल ना हो, हमने आपको बताया नहीं। फरमाया मुझे उसकी कब्र पे ले चलो, मुझे उसकी कब्र पे ले चलो। सहाबे इकराम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस औरत की कब्र पे ले चलो, और आप अलैहिस्सलाम उसकी कब्र पर खड़े होकर जनाजे की नमाज अदा की, और उम्मत को उस बुढ़िया खातून के जरिए से कितनी बड़ी खैर मिली, कितना बड़ा मसाला मिला कि अगर किसी का सरपरस्त जनाजे की नमाज अदा नहीं कर सका, 3 दिन पहले कब्र पर जनाजे की नमाज पढ़ सकता है। आज ही सूरह निसा में हमने पढ़ा कि अल्लाह ने क्या कहा, वआशिरूहुन्ना बिलमारूफ फइन करिहतुमूहुन्ना फअसा अन तकरहू शैआ वयजअलल्लाहु फीही खैरन कसीरा ये खैरन कसीरा अल्लाह ने औरतों के तबके के बारे में फरमाया, मर्दों के बारे में कहीं नहीं फरमाया कि मर्दों के हिस्से में हमने खैर कसीर रखा। पूरा कुरान उठाएं, पूरी सीरत उठाकर देखें, ये जुमला मर्दों के बारे में नहीं, अल्लाह ने औरतों के बारे में कहा, हमने इस तबके के अंदर खैर कसीर, बड़ी बड़ी बरकतें इसके अंदर छुपाई। औरत खुद अपने मकाम को समझे, दुनिया उसका क्या तारुफ करा रही है, किस तरह उसका नमूना पेश कर रही है, वो तो काबिल नफरत घिन करने वाली चीज है, वो तो औरत के मकाम को गिरा रही है। औरत का वो मकाम नहीं है जो दुनिया तारुफ करा रही है, औरत का वो मकाम, औरत का मकाम अल्लाह ने बताया, औरत का मकाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। आप खड़े हैं नमाज पर, इकामत हो चुकी है मस्जिद नबवी में, एक औरत आई, आवाज दी, इकामत हो गई, एक औरत दरवाजे पे खड़े होके पुकार रही है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक अहम मसला है, आपसे बात करना है। आप इकामत हो गई, सीधे मुसल्ला छोड़ के चले गए, और उस औरत की बात इतने एहतमाम के साथ और इतनी देर के साथ सुनने लगे के सहाबे इकराम में से बाज आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नामत निसा वस्सबियान, बच्चे औरतें सो रहे हैं, इशा का वक्त गुजर रहा है। आपने फरमाया ठीक है, आपने पूरी बात सुनी और आके फिर दोबारा नमाज पढ़ाई। इतनी तवज्जो, इतने गौर के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला ये मकाम बता रहे कि इस औरत, हदीस में आता है कि हज्जतुल विदा का मौका आया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस साल अल्लाह का हुक्म है कि मैं हज के लिए चलूं। जब ऐलान किया कि मुझे हज के लिए जाना है, तो सब मदीने के मर्द औरतें अक्सर तैयार हो गई कि आपकी रिफाकत, आपकी सोहबत में हज का सफर हो। तो हज का पूरा काफिला गया, हज करके वापस आया, औरतों में बात करने की आदत होती है, तो औरतें, कुछ औरतें उजर की वजह से उस हज में नहीं जा सकी। जो औरतें गई उन्होंने अहवाल सुनाए, मीना में ऐसा, अरफात में ऐसा, तवाफ में ऐसा, सफर में ऐसा, तो जो औरतें नहीं जा सकी उनके दिल पे चोट लगी। वो सारी औरतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची, कहने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोते हुए, हदीस में आता है औरतें रोते हुए कहने लगी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो आपके साथ हज से महरूम हो गए, रोने लगी। फरमाया घबराओ नहीं, तसल्ली रखो, रमजानुल मुबारक का उम्रा अगर कोई कर ले, अल्लाह उसको मेरे साथ हज करने की का सवाब अता फरमाते हैं। आज जो हजारों नहीं लाखों की तादाद में उम्रे के लिए जो जा रहे हैं, वो इसी मकसद के लिए जा रहे हैं कि मैं वो सवाब हासिल करूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज का सवाब। लेकिन ये खैर कहां से मिली, किस रास्ते से मिली, किस जरिए से मिली? इसीलिए उलमा फरमाते हैं एक औरत की नेकोकारी 70 मर्दों की नेकोकारी से बेहतर है, एक औरत का बुराई के रास्ते पर चलना 70 मर्दों के बुराई के रास्ते पर चलने से ज्यादा बदतर है।
एक औरत अपनी जिंदगी का रुख जब सही करती है, अपने मकाम और अपने मकसद को पहचानती है कि अल्लाह ने मुझे क्या मकाम दिया। और वाकई जब ये मकाम औरतें पहचानती थी और अपनी जिम्मेदारी अदा करती थी, घर की चार दीवारी में रहकर मेरी जिम्मेदारी क्या है, मेरी जिम्मेदारी क्या है, कमाना, मेरी जिम्मेदारी कमाना, नहीं नहीं औरत किसी शोबे में किसी मरहले में मुकल्लफ नहीं है कमाने की। माँ है बेटा जिम्मेदार, बीवी है शौहर जिम्मेदार, बहन है भाई जिम्मेदार, बीवी है और बेटी है बाप जिम्मेदार। इसीलिए आज हमने सूरह निसा में वरासत के मसाइल पढ़े। आम तौर पे लोगों को शुबा होता है कि अल्लाह ताला ने मर्दों को जो हिस्सा दिया वो औरतों को कम कर दिया। बहन का हिस्सा जितना है उससे डबल भाई का है, औरत का जितना हिस्सा है शौहर का उससे डबल है, बेटी का जितना हिस्सा है उससे डबल बेटे का है। ये कैसे है? ये इसलिए नहीं है कि वो औरत है ये मर्द है, नहीं नहीं अल्लाह ने ये जो तकसीम की है वरासत की कि शौहर को इतना मिलेगा, बीवी को इतना मिलेगा, बेटे को इतना मिलेगा, बेटी को इतना मिलेगा, ये जो तकसीम है वरासत है औरत और मर्द होने के एतबार से नहीं है बल्कि जिम्मेदारियों की बुनियाद पर है। मर्द चाहे वो भाई हो, चाहे वो शौहर हो, बाप हो, बेटा हो, वो मुकल्लफ है कमाने का, वो मुकल्लफ है खर्च करने का। औरत किसी मरहले में कमाने की वो मुकल्लफ नहीं है, उसको फारिग कर दिया गया, उसको फारिग कर दिया गया एक बड़े काम के लिए। वो काम क्या है? तेरा काम शरीफ नस्लें तैयार करना, अच्छी नस्लों को तैयार करना, तेरा काम अच्छी इंसानियत की तामीर करना, ये तेरा काम है। अब खुद सोचे किसका मकाम बड़ा है। एक मर्द जाता है जॉब करने के लिए, एक औरत अपने घर के अंदर अपनी जिम्मेदारी अदा कर रही है, किसका मकाम बड़ा है? औरत को फारिग कर, जब तक औरतें, यही वजह थी ना, उम्मत को चाहे फुकहा देख ले, उलमा देख ले, अइम्मा देख ले, सुभान अल्लाह। इसीलिए ये बिला वजह नहीं कहते कि औरत की गोद पहला मदरसा है। पहला मदरसा स्कूल नहीं है, कॉलेज नहीं है, मदरसा नहीं है, पहला मदरसा माँ की गोद है। उस माँ की गोद में, बल्कि उससे पहले और आए, जैसे ही वो बच्चा माँ के पेट में आता है उसी वक्त से माँ के जज्बात, उसके ख्यालात, उसकी तमन्नाएं बच्चे में मुंतकिल होना शुरू हो जाते हैं। ये आज का साइंस भी इसको साबित कर रहा है। ये तो बरसों पहले इस्लाम ने बताया, साइंस ये कहता है कि जिस वक्त बच्चा माँ के पेट में आया उसी वक्त माँ के सारे वो ख्यालात, उसकी जज्बात, उसकी तमन्नाएं वो बच्चे पे पड़ने लगते हैं। अब उसके अंदर ये हो सकता है, सोचे क्या ये हो सकता है, एक बच्चा नाज़ो नखरे में, सूरत और शक्ल में माँ की तरह हो, बाप की तरह हो, और अखलाक में, किरदार में जुनैद बगदादी हो? हो सकता है क्या? हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और यही वजह है कि आम तौर पर औरतें उस वक्त को, अय्याम हमल को, अय्याम रजाअत को ऐसा मामूली समझते हैं कि उन औकात को जो जाया करते हैं, उन औकात की जो उन औकात को जो जाया करते हैं और जो गलत चीजों पर लगाते हैं, गलत चीजें पढ़ना, गलत चीजें देखना, गलत चीजें सोचना, जाहिर सी बात है बच्चे माँ में चिड़चिड़ापन, बच्चे में वही चिड़चिड़ापन। माँ गाने सुनती है, बच्चा वही जज्बात लेके पैदा होता है। माए वो हैं वैसी तारीख के अंदर कि जो हमल के जमाने में, दूध पिलाने के जमाने में कुरान पढ़ा करती थी, जब वो औलाद दुनिया में आई तो वो औलाद कुरान पाक का एक हिस्सा लेकर दुनिया में आई। उस बच्चे को जब मकतब में बिठाया गया, पढ़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ढाई ढाई तीन तीन पारे वो जबानी हिफ्ज पढ़ लिया। उन्हीं खुशनसीब बच्चों में एक वो बच्चा है जिसको हम कहते हैं ख्वाजा मुख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह,
जब उनकी वालदा उस्ताद के पास ले गई, मेरे बच्चे को आप कुरान पढ़ाएं, तो उस्ताद ने कहा बेटा पढ़ो बिस्मिल्लाह। अब बिस्मिल्लाह क्या पढ़े, सूरह फातिहा, सूरह बकरा, सूरह आले इमरान। उस्ताद ले गए माँ के पास, मजाक करते हैं आप मेरे साथ, इसकी बिस्मिल्लाह हो चुकी और तुम ला रहे हो। माँ ने कहा नहीं नहीं, पहली मर्तबा आपके सामने बैठा है, ये करामत, ये चीज कहां से आई। माँ ने कहा जिस वक्त ये पेट में मेरे अंदर था, मैं कुरान पाक पढ़ा करती थी। अय्याम रजात माँ अपने बच्चे को सीने से लगाकर जो अपना निचोड़ पिलाती है, उसको तो माँ ये समझती है कि मैं दूध पिला रही हूं, वो दूध नहीं है। एक कतरे के अंदर माँ की इस्मत, माँ की इफ्फत, माँ की शर्मीली, माँ की हया वो दूध के कतरों से मुंतकिल होती है। जैसे दूध के अंदर गोलियां घोल कर पिलाई जाती हैं, उस माँ का तकवा बच्चों में मुंतकिल होता है। कैसे होगा उन अय्याम में रिकॉर्डिंग कुछ और हो और प्ले कुछ और हो, रिकॉर्डिंग कुछ और चल रही है, बच्चा बड़ा हो प्ले करे तो सूरह यासीन बोलना शुरू कर दे। नहीं दोस्तों, ये नहीं है। अल्लाह ने पूरे कुरान पाक के अंदर सूरतुल रिजाल कहीं नहीं बताया, सूरतुल निसा आज हमने वही सूरत पढ़ी। बता देखो कितना बड़ा मकाम है एक औरत का, कितनी बड़ी ये दुनिया जो तारुफ करा रही, दुनिया तो जज्बात और तमन्नाओं को बदल दिया और इस जिंदगी के और खास तौर पे औरतों के रुख को, उनके सोचने के रुख को बदल दिया। वो तो सिर्फ सोचते हैं क्या हमारा काम कमाना, हमारा काम पकाना खिलाना, कपड़े साफ करना, घर का काम करना। नहीं नहीं, अल्लाह ने औरतों को चुन लिया है, मुंतखब किया है। जिस तरह नबियों को नबूवत के लिए मुंतखब किया, पूरे आलम की हिदायत के लिए अल्लाह ने औरतों को चुन लिया है कि घर के अंदर रहकर ऐसा माहौल बनाएं ताकि शरीफ नस्लें तैयार हो और वो नस्लें कौम में जाकर अल्लाह के दीन का काम करें। कैसे डंके की चोट पर कहते हैं इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह, कहते नहीं कहते इमाम बुखारी, सुभान इमाम बुखारी, बुखारी के वहां तक कैसे पहुंचे, उनका मकाम कैसे हुआ, वो हदीस के इमाम कैसे बने। असल तो वो तो नाबीना थे, देखने के लिए आंखें नहीं थी उनके पास, लेकिन वो मां की दुआ, वो मां की बेचैनी। कुरान पाक में अल्लाह ने मर्दों की दुआओं से ज्यादा औरतों की दुआएं सुनाई हमें कि औरतों की दुआओं में क्या तासीर है, क्या उनके जज्बात होते हैं। वो इमाम बुखारी की वालदा तहज्जुद में मुसल्ला बिछाकर अल्लाह के सामने आंसू बहाकर खड़े होकर कहती ऐ अल्लाह तू बहुत बड़ी कुदरत वाला है, तू बिनाई देने वाला बिनाई लेने वाला, ऐ अल्लाह मेरे बच्चे को तेरे दीन के लिए कबूल कर ले और उसको उसके आंखों में बिनाई दे दे। कैसी बिनाई मिली, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस मां के ख्वाब में आते हैं, कहते हैं जाओ जाओ जरा देखो तो सही, अल्लाह ने तुम्हारे बच्चे की बिनाई को लौटा दिया। माँ खुशी से बच्चे को जगाती है, नाम भी क्या खूबसूरत मोहम्मद, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का नाम मोहम्मद। जगाई और जगाने के बाद माँ खुश, बेटा खुश कि अल्लाह ने ऐसी बिनाई लौटाई कि वो बिनाई हदीस को देख रही है, कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है, खास तौर पे औरतों का तबका, और जिम्मेदारी समझना है। जिम्मेदारी क्या है, जिम्मेदारी कि मैं अपने घर के अंदर मैं ऐसा माहौल बनाऊं। इसीलिए इसीलिए उलमा लिखते हैं कि सूरतुल निसा, सूरतुल नूर, सूरतुल तलाक, ये वो सूरतें हैं जो घर की हर बच्ची पढ़कर अपना दीन सीखे, अपना दीन सीखे। औरत का दीन अलग है, उसका दीन घर को सलीके से चलाना, उसका दीन घर को अच्छा माहौल बनाना। हम तो औरतों का दीन समझते हैं नमाज पढ़ना बुरका पहनना औरत दीनदार हो गई, नहीं नहीं, घर को सलीके से चलाने का मिजाज हो, कैसे मैं इस घर को चलाऊं, घर के अंदर रहने वाले कैसे सोचे, घर के अंदर खाना पकाना, पकाना कोई रूटीन नहीं है, पकाते पकाते एक औरत ये सोचे कि ऐ अल्लाह खाना मैं बना रही हूं ये मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन ऐ अल्लाह इस खाने के अंदर तू तक्वे का नूर डाल दे,
ताकि खाने वाले मेरे घर के अंदर मेरे शौहर, मेरे बच्चे, मेरे भाई, जब ये खाना उनके लुकमा उनके पेट पे जाए, उनके सीने के अंदर ईमान का और तकवे का इताअत का नूर पैदा हो। माँ बाप भी अपने बच्चियों की खास तौर पे इस लाइन की तरबियत करनी है, इस लाइन को सामने रखना है। और यही वजह थी बचपन से माएं इसी अंदाज से तरबियत करती थी अपने बच्चों को। छोटे छोटे बच्चे स्कूल से आते, आकर पूछते हैं कैंडी लाओ, तो माँ क्या कहती, उठा के कैंडी नहीं देती, माँ कहती बेटा देखो देने वाले अल्लाह हैं, देने वाले अल्लाह हैं, और अल्लाह हर एक को देते हैं, मुझे भी देते हैं, तुम्हें भी देते हैं, लेकिन उसके देने के रास्ते अलग अलग हैं। किसी को बाप के रास्ते से, किसी को माँ के रास्ते से, किसी को तकवे के रास्ते से। देने का रास्ता, दो रकात वजू करो, दो रकात नमाज पढ़ो, अल्लाह से मांगो। ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ने की वालदा ने अपने बच्चे की इसी, उनकी वालदा ने उनकी इसी अंदाज से तरबियत की। जब वो आते थे स्कूल से, मदरसे से, तो अब माँ से सीधे कहते कि माँ मुझे खाना चाहिए। माँ उनके आने से पहले खाना तैयार करके ताक में रख देती, कहती कि बेटा खाना कौन देने वाले, अल्लाह। क्या करेंगे, नमाज पढ़ेंगे। दो रकात नमाज पढ़ी, पढ़ने के बाद दुआ मांगी, कहा अल्लाह से मांगा, जाओ अल्लाह देंगे। फौरन बच्चा स्कूल से आता, दो रकात नमाज पढ़ता, दुआ मांगता और जाकर ताक ताक से खाना। उस बच्चे का ये जहन बनने लगा, ये खाना अल्लाह मुझे दे रहे हैं। एक मर्तबा का वाकया ये है, माँ किसी काम से बाहर गई, आने में ताखीर हो गई, बच्चा उससे पहले स्कूल से आ गया। अब माँ अंदर से बेचैन परेशान, हाय अल्लाह, इतने दिनों से मैंने अपने बच्चे का यकीन बनाया कि देने वाली जात अल्लाह की, ऐ अल्लाह आज मेरे बच्चे के ईमान की हिफाजत कर, कैसा ना हो कि आज वो खाना वहां ना पाए, ऐ अल्लाह मेरे बच्चे के ईमान की हिफाजत कर। माँ आई घर के अंदर, बच्चे से पूछा खाना खा लिया, खा लिया, कहां से खाया, कहने लगे अरे आप ही कहते कहां से, अल्लाह ने मुझे दिया। कैसे दिया, मैं स्कूल से आया, दो वजू किया, दो रकात नमाज पढ़ी, अल्लाह से मांगा, ताक में खाना रखा हुआ था और मैंने उठा के खाना खा लिया। माँ ने अल्लाह का शुक्र अदा किया, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने अपना में अपना ताल्लुक मेरे बच्चे के साथ दे दिया। अब मेरे बच्चे का ताल्लुक तेरे खजानों से बराह रात। सच में मैं बताऊं, जो माँ बाप अपने बच्चों का अल्लाह से ताल्लुक जोड़ते हैं ईमान और आमाल के रास्ते से, वो सबसे बड़ा सरमाया दे रहे हैं, सबसे बड़ा सरमाया। हम अपने बच्चों को किससे जोड़े, असबाब से जोड़े, चीजों से जोड़े, मखलूक से जोड़े। कामयाब है वो माँ बाप जो अपने बच्चों को अल्लाह से जोड़े, अल्लाह के खजानों से जोड़े। इसीलिए एक तरफ तो मर्दों की जिम्मेदारी है, एक तरफ खास तौर पे औरतें सोचें, अपने मकाम को, अपनी जिम्मेदारी को समझें, तारीख उठा कर देखें, चाहे सहाबियात में, चाहे औलिया इकराम की वालदा में, हम सोच नहीं सकते कितने हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की सबसे पहले इस्लाम की निस्बत पर जिस औरत का खून जमीन पर बहा, वो शराफत अल्लाह ने औरत को दी है। एक खातून थी हजरत उम्मे अम्मारा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हदीस में आता है उहद के मैदान में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी जगह के सामने दुश्मन तीर उठाए हुए है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहत्ते खड़े, उम्मे अम्मारा सामने आ गई और अपने जिस्म पर उन तीरों को लिया, जिस्म जख्मी हो गया, जिस्म छलनी हो गया, यहां तक कि उस औरत ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाया और दुआ की, ऐ अल्लाह उम्मे अम्मारा को जन्नत में मेरे साथ कर दे। औरतें खास तौर पे इस चीज को सोचें, अपने घरों के अंदर सहाबियात के, औलिया इकराम के, माओं के वाकयात को पढ़ें और अपने मकसद को और अपने मकाम को पहचानें कि हमारा मकसद, हमारा दुनिया में मकसद कपड़े जेवरात, ये बस खाना पकाना खेल कूद, ये हमारा मकसद नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ी, अल्लाह ने हमें एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी अल्लाह ने दी है। जब तक वो जिम्मेदारी औरतें अदा कर रही थी, नस्लें ऐसी चल रही थी, फिकह की लाइन में हो, इल्म की लाइन में हो, दुनिया के हर खैर के लाइन में हो,
जब ये मकाम ये जिम्मेदारी औरतों ने छोड़ दिया, फिर देखें क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। डरने की बात है कि कहीं ये मासूम बच्चे कल कयामत के दिन अपने माँ का अपने बाप का गला पकड़ लें और अल्लाह के सामने कहें हम बिगड़े जरूर लेकिन हमारे बिगड़ने में हमसे ज्यादा इनका हाथ है। इन्ना अतअना सादतना व कुबराअना फअज़ल्लूना सबीला रब्बना आतिहिम दिफ़ैन मिनल अज़ाब वलअनहुम लअनन कबीरा। ये कौन कह रहे हैं? ये मातहत कह रहे हैं। हाँ ऐ अल्लाह हम नमाज छोड़े लेकिन क्यों छोड़े? हमने अपने माँ बाप को नमाज के वक्त सोते हुए देखा। झूठ की आदत हमें पड़ी, क्यों पड़ी? इसलिए कि हमने अपने माँ बाप को झूठ बोलते देखा। नहीं दोस्तों, नहीं, ये चीज नहीं है, ये चीज नहीं है। हम इससे तौबा करें। यह रमजान अल मुबारक का महीना, ये कबूलियत का महीना है। खास तौर पर औरतें दो आंसू अल्लाह के सामने बहाएं। ऐ अल्लाह तूने कितनी बड़ी इज्जत हमें दी है, कितना बड़ा मकाम हमें दिया है। कुरान में तूने हमें कहा कि खैर कसीर हमारे अंदर का। ऐ अल्लाह वो खैर कसीर हमें वो जाहिर फरमा। मेरी जिंदगी के अंदर, मेरे बच्चों के अंदर, मेरी नस्लों के अंदर वाकयात अगर सुनाने लगो पूरी रात छोटी पड़ेगी। सहाबियात औलिया इकराम की माएँ और फुकहा की वालदा, यानी कैसे कैसे उन सब की कुर्बान। हम एक वाकया में सुनाऊँ, दारुलूम दियोबंद का नाम हम सुनते हैं, सुने ना दारुलूम दियोबंद, दारुलूम दियोबंद। कोई दुनिया का आज हिस्सा ऐसा है जो वहाँ के खैर से महरूम? दुनिया का एक एक चप्पा अल्लाह तबारक व ताला उसकी बरकतें, वहाँ का फैज अल्लाह ताला चला रहे। हर जगह आप देखो, हर मस्जिद के अंदर कहीं ना कहीं दारुलूम दियोबंद। बल्कि यूं समझें दारुलूम दियोबंद मदरसा नहीं है, वो एक तहरीक है, वो एक इंसानी तारीख का टर्निंग पॉइंट है। अगर वो ना होता तो हिंदुस्तान दूसरा स्पेन होता, बस इतनी बात समझ। अगर दारुलूम दियोबंद ना होता हिंदुस्तान दूसरा स्पेन होता, तारीख मिट जाती मुसलमानों की। अल्लाह जज़ाए खैर दे बानी दारुलूम दियोबंद हजरत मौलाना कासिम नानुतवी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी कुर्बानियां जहां भी दियोबंद का नाम आता है उनका नाम हम सुनते हैं, उनकी कुर्बानी हम सुनते हैं। लेकिन असल बात उनके पीछे उनकी घरवाली की कुर्बानी छुपी हुई है। मदरसे की बुनियाद पड़ी, उनका निकाह हुआ एक नवाब की बेटी से, बहुत बड़ी मालदार। रुखसती होकर जब आई दुल्हन जेवरात से लदी हुई, जिस्म पर जेवरात ही जेवरात। हज़रत मौलाना कासिम साहब नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा माशाल्लाह अल्लाह ने इतना माल दिया है, ये माल किस काम का अगर ये अल्लाह के दीन की निस्बत पर न लगे। पहली रात अपनी बीवी को बिठाकर तरगीब दी, सारे जेवरात उस इलाके उस मदरसे के लिए उन्होंने लगा दिया। एक हफ्ते के बाद दुल्हन जो है अपने माँ के घर गई, जाहिर सी बात है जेवरात से आए बगैर जेवरात के जाए क्या असर होगा। माँ ने कहा, दुल्हन ने कहा, बेटी ने कहा अपने माँ बाप से कि देखो बात ये नहीं है, बात यह है कि मैंने इसको अल्लाह के दीन की निस्बत पर दे दिया, मैंने इसको खैर के काम के लिए खर्च कर दिया है। वो नवाब साहब भी दीनदार थे, कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह। और बेटी ने कहा यह तो असल आप ही की तरबियत का नतीजा है। नवाब साहब ने कहा अल्लाह का दिया हुआ मेरे पास बहुत है, घबराना नहीं, जब तुम अगले हफ्ते जाओगी तो इसी तरह जेवरात पे तुम्हें लदा दूंगा। जब अगले हफ्ते वो अपने शौहर के घर निकली, नवाब साहब ने जो जेवरात पहले दिए थे उस सारे जेवरात से फिर सजाकर अपनी बेटी को रुखसत किया। जब वो दुल्हन दोबारा हजरत के घर आई, हज़रत मौलाना कासिम साहब नानुतवी रहमतुल्लाह अलैह ने फिर दोबारा बिठाया और कुरान की आयतें पढ़ी, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना। सुभानअल्लाह, वो औरत सोचें खाना पीना खत्म करना वो खत्म हो जाता। आज पूरी दुनिया के अंदर जो खैर पहुंच रहा है क्या उस औरत का हिस्सा नहीं है? क्या उस औरत को कब्र में ये चीज नहीं मिल रही? सोचें, इसीलिए खास तौर पे हर औरत ये नियत करे इस माशरे की इस्लाह के लिए, इस माशरे के अंदर खैर वजूद में आने के लिए मेरा क्या हिस्सा हो। सबसे बड़ा हिस्सा मर्दों में वो सलाहियत नहीं, मर्द वो काम नहीं कर सकते जो औरत कर सकती है। वो क्या कर सकती है?
کہ میں اپنے بچوں کی ایسی تربیت کروں, انہیں ایسے سواروں کہ یہ میرے بچے اللہ کے دین کے خادم بنے, انسانیت کے ہمدرد بنے, یہ جائیں جس شعبے میں جائیں وہاں جا کر یہ اللہ کے خیر کے دین کے کام کرنے والے بنے. یہ عورت اگر نیت کر لے, اللہ تبارک و تعالی اس عورت کے ذریعے سے وہ برکتیں معاشرے کے اندر لائیں گے ہم سوچ نہیں سکتے. اللہ تبارک و تعالی یہ خیر اللہ دوبارہ ہماری زندگیوں میں پیدا فرمائے. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو, ہمارے بچیوں کو, ہماری عورتوں کو اللہ تعالی یہ احساس اللہ ہمیں دے. دنیا جو تعارف کرا رہی ہے کرانے دیں, جو میں نمونہ پیش کر رہی ہے کرنے دیں. خاص طور پہ عورتیں اپنی للچائی ہوئی نگاہیں اس طرف نہ دیکھیں, ہاں نہ اس کپڑوں پر, نہ اس معاشرے پر, نہ اس بنتھن پر, نہ ان کے فیشن پر. ہمارے آئیڈیل تو حضرت خدیجہ ہیں, ہماری آئیڈیل تو حضرت فاطمہ ہیں, ہماری آئیڈیل تو حضرت ام کلثوم ہیں, حضرت رقیہ ہیں, یہ ہمارے نمونہ ہیں. یہ ہمارے ان کے جذبات میرے جذبات کی طرح, ان کے خیالات میرے خیالات کی طرح, ان کی تمناؤں کی طرح میری تمنائیں, ان کی زندگی کا رخ میری زندگی. اگر کسی ماں کا, اگر کسی عورت کا یہ رخ اگر بن جائے, پھر دیکھیں اللہ اس گھرانے کو ایسے قبول کریں گے, نسبت ابراہیمی کی برکتیں اللہ اس گھر میں دیں گے انشاءاللہ. اللہ ہمارے گھرانے کو قبول فرمائے, ہماری بچیوں کو قبول فرمائے. اللہ ہر قسم کے فتنوں سے خاص طور پہ ہمارے بچیوں کی حفاظت فرمائے. اللہ ہمارے بچوں کی بھی حفاظت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اے اللہ, اے اللہ جو قرآن پاک پڑھا ہے, اے اللہ اس کا نور ہمارے سینوں میں عطا فرما. اے اللہ یہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے, اے اللہ اس قرآن پاک کے اندر ہماری ہدایت کا حصہ رکھا ہوا ہے. اے اللہ زندگی گمراہی پر گزر رہی ہے, اے اللہ وہ ہدایت کا حصہ ہمیں عطا فرما. اے اللہ وہ ہدایت کا حصہ ہمیں عطا فرما. اے اللہ اسی مقصد کے لیے ہم آئے, اسی مقصد کے لیے ہم کھڑے. اے اللہ محروم نہ فرما, ہدایت کی نعمت عطا فرما, برکتوں کی زندگی نصیب فرما, صحت اور عافیت عطا فرما, پریشانیوں سے اے اللہ دور فرما. اے اللہ الجھنوں کو ختم فرما. اے اللہ, اے اللہ ہمارے گھروں کے ماحول کو درست فرما, گھروں کے اندر ایمانی اعمال کو زندہ فرما. اے اللہ ہمارے گھرانے کو ایمانی گھرانے بنا دے. یا اللہ ہمارے بچوں اور بچیوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے عورتوں میں, ہمارے مردوں میں, اے اللہ ہم سب کے اندر, اے اللہ وہ نیک جذبہ, وہ نیک تمنا, وہ نیک ارادے اور عزائم عطا فرما جو تیرے نیک بندے اس دنیا میں لیے چلتے تھے. اے اللہ, اے اللہ ہمیں تیرے دین کے لیے قبول فرما. اے اللہ اس ماحول کے لیے قبول فرما. اے اللہ تیرے دین کا خادم بنا دے, ہمارے بچوں کو بنا دے, ہمارے گھر والوں کو بنا دے, ہماری صلاحیتوں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاک اللہ.